गाइस आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं व्हाट आर मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स। पिछले वाले वीडियो में हमने देखा था व्हाट आर मैकेनिकल कीबोर्ड्स, आपने देखा नहीं है तो आपको आई कार्ड में लिंक मिल जाएगी, जाके देखिए। तो मेम्ब्रेन कीबोर्ड आज हम देखने वाले, ये था मैकेनिकल कीबोर्ड और ये है एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड। मेम्ब्रेन कीबोर्ड कई मेम्ब्रेन कीबोर्ड जो है उनके कीज जो है छोटी होते हैं और वो सेपरेट नहीं होती और वो ज़्यादा साउंड भी प्रोड्यूस नहीं करते हैं। अगर किया है तो मतलब टाइपिंग का साउंड किया तो बहुत ही कम करते हैं। टाइपिंग स्पीड के बारे में हम इसकी बात करें तो इसकी टाइपिंग स्पीड जो है इन कंपैरिजन टू मैकेनिकल कीबोर्ड्स बहुत ही फास्ट होती है। यस, मैकेनिकल कीबोर्ड से बहुत ही फास्ट होती है। और मैंने जैसे कि बोला था कि ये सेपरेट नहीं होती, कीज़ सेपरेट नहीं होती, इसका मतलब है कि सिंबल्स अलग अलग नहीं होते। शिफ्ट की दबाकर आपको सिंबल्स कई बार दबाने पड़ते हैं, ऐसा ही होता है इसमें सिस्टम। सो मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स कुछ ऐसे काम करते हैं। प्राइस की बात करें तो प्राइस क्वालिटी के हिसाब से, अगर अच्छी क्वालिटी के लेनी है तो आपको ऑलमोस्ट 1000 रुपीज़ लगेंगे। 1000 रुपीज़ इसलिए क्योंकि वायरलेस भी होगा और ये एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड है। सो बेस्ट फॉर गेमिंग या ऑफिस वर्क, तो बेस्ट है ऑफिस वर्क के लिए। अगर आप ऑफिस में जाते हैं, काम करते हैं, तो आपके लिए मेम्ब्रेन कीबोर्ड बहुत ही अच्छा है। सो गाइस, ये था इन्फो मेम्ब्रेन कीबोर्ड का। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ऑन कर दीजिए। एंड गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग। मेरी वीडियो हर रोज़ 10 बजे आती है, सो डोंट फॉरगेट टू वॉच इट।